थोड़ी थाक। उसको ऐसे थप्पड़ दिखाओ ना, उसको ऐसे थप्पड़ दिखाओ, इसे मारने के लिए हो। ये देखो ऐसे करके बैठ जाएगा। चुम्मा दे दिया। तू परेशान करेगा। इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ। शुभम इधर है, शुभम इधर आए। अरे इधर आए। ये हमारा मोहित चोर कॉलोनी में रहते हैं और ये जीत पीयूष और हम पीछे बैठे हुए हैं कैमरा मैन। इधर आ, इधर आ, इधर आ, बोल सी तो।